सेटिराइजिन या सेटजीन एक एंटीहिस्टामिन मेडिसिन है। मोस्टली टैबलेट और सिरप फॉर्म में मिलता है। स्नीजिंग, वाटरी आईज और स्किन एलर्जी के लिए यूज होता है। अगर डस्ट, पोलन या फूड एलर्जी हो तो ये रिलीफ देता है। बॉडी में जाके हिस्टामिन केमिकल को ब्लॉक करता है। टैबलेट स्टमक में डिसॉल्व होकर ब्लड में एब्जॉर्ब होती है। साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं जैसे ड्राउजीनेस, ड्राई माउथ, हेडेक। हर किसी को नहीं होते। ये वीडियो सिर्फ एजुकेशनल है। डॉक्टर की एडवाइस के बिना मेडिसिन मत लो।